अस्सलाम वालेकुम। आज आ गया हमारा पार्सल, ये चेक कर लें। इसको आपको ओपन करके मैं बताने लगा हूँ, चेक कीजिएगा। माशाल्लाह, ये पहले आ गई कैप्स, ये चेक करें। ये टॉवल है, चेक करें। ये 1 2 3 4 5, एक और भी है, वो भी मैंने कहा करता। तो ये कितने हो गए? 5 ये हो गए। और भी है बीच में, वो भी बताता हूँ। एक और होगा, ये एक और। ये 6 मंगवाए थे, चेक करें। वीडियो सही आ रही है ना, चेक कर लें। 5 ये हो गए। और ये आ गई मार्बल शीट्स, चेक करें। 3 मार्बल शीट मंगवाई हैं और इनकी प्राइस 100 रुपीज़ है। और ये एक 350 की, ये 3 मंगवाई हैं किसी ने, चेक करें। ये बैग मंगवाए थे, बैग चेक कर लें। बैग 2 ये हो गए बैग। एक ये भी है स्टोरेज बैग, एक ये स्टोरेज बैग आ गई है। और ये एक अच्छी क्वालिटी के 2 ये आ गए हैं। अच्छी क्वालिटी है इनकी, बहुत अच्छी क्वालिटी है। ये बैग बहुत लार्ज है, क्वालिटी इनकी बहुत अच्छी है। जिप लगी हुई है, चेक कर लें। ये शायद 200-250 के हैं, ये भी 250-300 के होंगे, मुझे सही प्राइस इनके नहीं याद। पांडा बोतल, वीडियो सही आ रही है, बीच में देखें सही। ये एक पांडा बोतल आ गई। और क्या क्या आया है ये ये बैग मंगवाए गए हैं, चेक कर लें। ये 8 बैग हैं, ये भी 8। ये चेक करें, 8 बैग ये हो गए। माशाल्लाह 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 भी बोल दें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें, चेक करें। ये है 250 की, इसमें आप मैसेज डाल सकते हैं। ये ओपन करके मैं आपको बताता हूँ। ये अपनी, ये मैंने घर के लिए मंगाई हुई है, इसलिए मैंने ओपन करके आपको बता दे रहा हूँ, चेक करें। ये बहुत बड़े खाने भी हैं इसमें। इसकी प्राइस 250 की है। ये घर के लिए मैंने खुद मंगाई है, अपने पसंद के लिए। ये हैंगर आ गए 5 फोल्डर, इसमें आप दुपट्टे लगा सकते हैं। 2 ये भी हैं, और भी अभी बहुत सारी चीज़ें बीच में पड़ी हुई हैं। ये आ गया ज्वेलरी बॉक्स डेकोरेशन, चेक करें। इसमें आप ज्वेलरी बॉक्स डेकोरेशन कर सकते हैं। चलिए और भी मैं आपको बताता हूँ। ये आ गया दरवाज़ को लॉक करने के लिए, इससे आप दरवाज़ लॉक कर सकते हैं। ये ऊपर से ओपन होता है, डोर लॉक। ये आ गया। और ये आ गया सब्जियां फ्रूट को छिलके उतारने के लिए। और बहुत से काम ये से लिए जा सकते हैं। ये दूसरा साइड चेक कर लें, आवाज़ सही आ रही है। और ये आ गए एयरबड्स, ये आपको मैं अभी इस वीडियो में ओपन करके बताता हूँ। बहुत आला किस्म के, आप इन पर मैंने जिसको सेल का है, पहले ये 1300 के थे, अब ये सिर्फ 950 के। ये मैं आपको ओपन करके इसी वीडियो में बताता हूँ, चेक कीजिएगा। बहुत अच्छे आला क्वालिटी की। तो आइए पास कैमरा ले आए, तो पास ले आए ताकि आवाज़ भी सही है जा सके, चेक करें। बहुत अच्छी पैकिंग में हुई है। इसकी प्राइस सिर्फ 950, पहले 1300 के थे, अब ये थोड़ा डिस्काउंट मिलेगा आपको, सेल गाई हुई है, चेक करें। अभी इसको चार्जिंग लगाएंगे, फिर आपको ओपन करेंगे। ये सारा इसके चार्जिंग दिया हुआ है,
और ये बहुत अच्छा बॉक्स पैकिंग में है, आला किस्म की है माशाल्लाह। बहुत अच्छी चीज़ें हैं, अभी तो बहुत सारी हैं। ये भी एक बैग है, चेक करें। इसमें आप कुछ भी रख सकते हैं। ये अभी से ही इसको मैं बंद करके आपको फिर ये अब चेक करें। इसमें आप डेकोरेशन के लिए कुछ भी चीज़ें रख सकते हैं। हाँ ये आ गई है, इससे आप किसी भी गर्म चीज़ को ओपन कर सकते हैं। चेक कर लें, ये दो हैं, ये यार ये चेक कर लें, ओपन करने की क्या ज़रूरत है, ये चेक कर लें। इससे आप कोई भी गर्म चीज़ उठा सकते हैं। ये दो हैं, ये शॉपर्स में डाल दें। अच्छा डाल दें। ये भी लॉक है, चेक कर लें। हाँ ये आ गया है चिमचा, ये उधर से इसे आप कोई भी कोई निकालने में मदद करते हैं। वैसे उन्होंने बताया थोड़ा बड़ा था, ये थोड़ा छोटा आ गया है साइज में, ये थोड़ा छोटा है, उधर थोड़ा बड़ा वीडियो में दिखाई दे रहा था। चेक कर लें। बिल ये आ गया है, ये वो चीज़ है जिससे आप देख रहे थे, वजी वजी चीज़ें उठाई जा सकती हैं। चेक कर लें, ये पैकिंग में ये 7 टायर लगे हुए हैं, इंशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है। चेक करते हैं, ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें लाए माने हैं, ये साथ लगा हुआ था। इससे कोई चीज़ ऊपर उठा सकते हैं ऐसे घुमाकर, ये स्टैंड है उठाने के लिए। और फिर इसके जगह और फिर टायर लगा दें उसके बाद। ये चेक कर लें, मजबूत है, बहुत मजबूत है, ये मजबूत क्वालिटी में आई हुई है। मेरे को इधर साइड पर रख देता हूँ अभी, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। वीडियो थोड़ी बड़ी होती जा रही है। ये आपने देखी होगी मीनिंग वॉशिंग मशीन, इसमें आप छोटे कपड़े धो सकते हैं, जुलाबे वगैरह, दुपट्टे वगैरह, ये किसी बाल्टी में भी लगाएं तो उधर भी लग जाती है। ये थोड़ा सा मैं ओपन करके आपको बताता हूँ। इस बार एक ही वीडियो बनाई है, ये चेक कर लें। ये साथ लीड चार्जिंग की लगा दें जिस जगह ये फिट हो जाती है। ये लीड इसके साथ मिली हुई है। ये मिनी वॉशिंग मशीन है। ये क्रिस्टल हेयर रिमूवर, इससे आप हेयर रिमूव कर सकते हैं। चेक कर लें, इसकी प्राइस 200, ये 200 का एक है। ये मिस लॉरा कलर ये आप एल्बो शेल्बो कलर कर सकते हैं। ये जो पहले बताया था ये आंखों पर कलर के लिए था। ये एक आ गई थी शीशा ब्रश में पड़े हुए थे मेकअप के। ये मैं बाद में आपको ओपन करके बताता रहा हूँ। ये आ गई है ये क्या मुल्तानी ना मिट्टी, मिट्टी की तरह है, इससे बच्चे खिलौने होने मंगवा लेते हैं। इसकी क्या ना प्राइस सिर्फ 100 रुपीज़ है। ये मिट्टी से आपको आप साथ में बहुत खिलौने सारी बना सकते हैं चीज़ें और नहा टीना भी के होती लगा है, सकते हैं। तो वो कर लें। बहुत ही अलग क्वालिटी की है, ये बहुत चेक कर नाइस लें। आला किस्म की, ये आपको बहुत मिल ही जाएगी अलग 100 क्ले, की। ये बच्चों के लिए बहुत अच्छी है। इसमें एक 12 पैक ये वाइट होती हैं होती है, क्ले। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी आला क्वालिटी की चीज़ें थी। ये ये आ आ गया गया ट्रिमर, ट्रिमर। चेक करें। चेक कर लें, ये पिछली बार भी चेक मैंने कर मंगवाई लें, थी। ये ट्रिमर बहुत अच्छा ही है। चेक कर लें पिछली तकरीबन बार। हर बार ही हमारे होता है। ये चेक कर लें, ये चल रहा है। बहुत ही अलग क्वालिटी की ये भी चीज़ है, बहुत ही अच्छा है। चेक कर लें,
एक और भी है, वो भी इसके आपको साथ दिखा कर एक दिखाता हूँ। और 2 भी आई है, थी, इस पर मंगवाई थी। आगे भी एक और ऑर्डर इसका आया हुआ ये है, चेक कर लें। तो 2 मंगवाई इसने, चेक कर लें। ये भी माशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ें आई हुई हैं। बहुत ही आला इंशाल्लाह किस्म की आप भी ये अगर चीज़ें भी आती हैं हमारे हमारा पास। व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन तो कर आप लें, नंबर नीचे ग्रुप को ज्वाइन करें दे दिया जाएगा। और ऑर्डर भी कर ये सकते हैं आप आप इससे आप कुछ भी मैदे का चीज़ें इंशाल्लाह। आप बेकिंग ग्रुप को ज्वाइन करें, कर सब सकते हैं। डिटेल आपको उस रोस्टिंग भी व्हाट्सएप आ पर गया, रब्ता करें, सब जो भी डिटेल लेनी हो आप वहाँ से ले सकते हैं। ये आई थी बेकिंग के लिए, ये आ बहुत गया, अला क्वालिटी की, ये पीछे आए थे। तो ये आ गया ये इसको ओपन करके दिखाता हूँ। ये स्टैंड। ये है मैग्नीफायर ग्लास, इसमें आप वीडियो को बड़ा करके देख सकते हैं, चेक कीजिएगा। ये आपको मैं बताता हूँ, इस चेक कर तरफ इससे मोबाइल आप रख के ना आगे से मैग्नीफिकेशन चेक ग्लास करेंगे तो आपको इसे बहुत इधर बड़ी आप आला लगा क्वालिटी के में देख सकते हैं, वीडियो कितनी नज़र वीडियो आ आपको जाएगी। नज़र आ ये चेक जाएगी। कर लें, मेरा आज चेक कर लें कितना चेक बड़ा कर लें, नज़र आ बहुत रहा है, अच्छा है। आला क्वालिटी में नज़र आएगा। ये इंशाल्लाह और बहुत माशाल्लाह, चीज़ें इसकी हैं। प्राइस है ये 280 रुपये है 50 तकरीबन। चीज़ें बनी हैं जितनी चेक कर सारी लें, मिलाकर जितने भी मंगवाई हैं बहुत ही अभी आला क्वालिटी 50 की चीज़ें चीज़ ऐसी आई है ये हैं। भी। ये चेक कर लें, और ये मैं आइना आपको हैदराबाद में ये देख रहे हैं, ऐना साथ इसके चेक कर लें। ब्रश हैं माशाल्लाह। और और अभी आ जाएं हैं आगे, चीज़ें 4-5 निकालता हूँ। ये चेक ये कर आ लें। गया, इससे आप किल शीट बॉडी निकालने के लिए की चाहे से किल बहुत वगैरह आला निकाल किस्म की, ये सकते हैं, पहली और बार मैल मैंने शैल जो मंगवाया है। जमा हो चेक ना कर वो भी निकाल करता हूँ सकते हैं। आपको, चेक कर लें। माशाल्लाह चेक कर लें। ये दिखाता हूँ आपको, ये ऊपर इसकी ग्लास लगा हुआ है, प्लास्टिक का था ये। ये इसके साथ ये भी मिले हुए हैं। चेक करिए तो ये इसमें सेल और पड़ते हैं। ये इधर आपको बताऊँगा, सेल इसमें डालने पड़ेंगे हम आप खुद को। सेल पट्टी है। ये इसके पीछे लगे हुए हैं, इधर सिस्टम है। ये आगे हाँ इसके ये साथ सेल मुख्तलिफ वाले शेप इसमें का सेल ये डालने लगा ना, हुआ है। ये तो और भी चेक बेहतर कराते होगा हैं सेल आपको, वाले, सेल वाले अच्छी चीज़ है। बहुत ही आला क्वालिटी की हैं। इससे बहुत आला आप किस्म की सब चीज़ है। मैल वगैरह निकाल सकते हैं। तो माशाअल्लाह। आगे चलते हैं न्यू इसके प्रोडक्ट की बाद मैं चेक तरफ। कर दूंगा ये मैं, और 650 2 का था। चीज़ें रह गई आपको दिखा देता हूँ। और ये इन चीज़ें, ये आगे ये चॉपर, मिनी एक चॉपर चॉपर, है, मिनी चॉपर। स्पिन कटर, इस धागे के इसको मैं जरिए ओपन पर करके आपको होता है। दिखाता हूँ। तो इसको ओपन करते हैं, ये चेक कर लें। चेक कर लें। ये ओह ये सही छूट गया हाथ से। बंद हुआ नहीं था, मैं ऐसे ही लग पड़ा, आप सही बंद करके मैं बताता हूँ। ये लॉक हो छूट गया, गया ये था लॉक हाथ हो से। गया, अब चेक ठीक कर है। लें, ये अब ये सीट लॉक है, हो लॉक हो गया, गया, अब नहीं खुलेगा, जिस तरह मर्जी करें। लॉक ये चेक कर चेक लें। कर लें, स्पिन चेक कर लें। ये धागे वाला होता है। ये इसके साथ जोड़ी है, चेक कर लें। और एक और भी अब हो चॉपर गई, है, वो भी आपको चेक कराऊंगा। तो चेक कर लें। जोड़ी स्मॉल, ये चैनल को सब्सक्राइब 450 लाजमी कीजिएगा। कितने का होगा सर? 450। तो व्हाट्सएप में ग्रुप सब मेंबर ऐड हो जाएं, और अपने दोस्तों को ग्रुप में ऐड कीजिएगा, ताकि वो मज़ीद ये अपडेट इसमें बेहतर आते हैं, की जा चेक कर सकते लें। हैं। आपको और भी डिस्काउंट मिलेगा। चेक कर लें, आगे निकालता हूँ। ये आ गया दिलगीर, ये ये है मेटल की डॉग के बहुत साथ लगाने की मजबूत चीज़, दिलगीर है। ये डोर आला के साथ किस्म लग की। जाती है, बहुत मजबूत है। इसकी प्राइस है चेक कर लें, ये साढ़े तीन मजबूत सौ मेटल है, ये मेटल डोर भी के साथ आप मजबूत है। लगा सकते हैं। ये चेक कर लें, कहीं भी आप किसी डॉग के बहुत ही साथ लगा मजबूत सकते है, हैं। मेटल है। और आखिरी चीज़ अब रह चेक गई है करें, चॉपर। खूबसूरत भी बहुत थी। आगे आ गया, ये एक और चॉपर आ गया, इसको ये ये मैंने पहले और बताया था, चॉपर आ गया। एक और भी है। ये पुश चॉपर है, वो स्पिन चेक कर लें, ये चॉपर था। बहुत अच्छा आला क्वालिटी की है चॉपर। इसमें इसमें आप गोश्त भी कर सकते हैं। इसमें बहुत दूसरा तो बेहतरीन। सब्जियों वाले के लिए था, ये आगे गोश्त है। इसमें आप छोटी छोटी बोटें भी चेक कर चॉप लें। कर सकते हैं कीमा बनाने के लिए। चेक कर लें, इसके साथ 3 ब्लेड है, मजबूत 3 ब्लेड होते हैं। तो मैं आपको चला कर बताता हूँ। ये हो गया बंद। स्टार्ट हो गया। इसकी प्राइस और सिर्फ सिर्फ 950 है। ये ओपन हो गया। आप रेट बाज़ार से पता करें, फिर हमसे ऑर्डर करें। बाज़ार से रेट पता कर लें, और जब चीज़ लेते हैं फिर पेमेंट करनी होती है। ये बहुत चेक अच्छा करें, ही है, स्पिन हो रहा है। चेक कर तो लें। अल्लाह इंशाल्लाह पहले चीज़ हाफिज़। चेक करें, और फिर वीडियो पेमेंट ग्रुप करें। को ज्वाइन करने के लिए चेक नीचे कर नंबर लें, दिया है, उस पर और रब्ता ग्रुप करें। को ज्वाइन ज्वाइन करें लाजमी ग्रुप को, कीजिएगा। और ये चीज़ें हमारी लाइक तो करें। सब ग्रुप में ऐड होए, यूट्यूब पर वीडियो के देखेंगे तो नीचे हमारा कमेंट चैनल कर दें, ताकि सब्सक्राइब पता कीजिएगा। चल सके कौन अल्लाह कौन इस हाफिज़। जगह तक वीडियो देखी है। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।